अमेज़न जंगल अमेज़न रेन फॉरेस्ट दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा और सबसे विविधतापूर्ण वन है, जो मुख्य रूप से ब्राजील में स्थित है। ये लगभग 5.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और पृथ्वी के सबसे बड़े वर्षावनों में से एक है। ये जंगल लाखों प्रकार के पौधों, जानवरों और कीड़ों का घर है, जिनमें जैगुआर, तोता और कई अन्य दुर्लभ प्रजातियां शामिल हैं। अमेज़न जंगल को धरती के फेफड़े के रूप में जाना जाता है, क्योंकि यह कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर ऑक्सीजन का उत्पादन करता है। ये हमारे जलवायु संतुलन को बनाए रखने में अहम भूमिका निभाता है। अमेज़न जंगल अमेज़न रेन फॉरेस्ट दक्षिण अमेरिका का सबसे बड़ा और सबसे विविधतापूर्ण वन है, जो मुख्य रूप से ब्राजील में स्थित है। ये लगभग 5.5 मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और पृथ्वी के सबसे बड़े वर्षावनों में से एक है। ये जंगल लाखों प्रकार के पौधों, जानवरों और कीड़ों का घर है, जिनमें जैगुआर, तोता और कई अन्य दुर्लभ प्रजातियां शामिल हैं। अमेज़न जंगल को धरती के फेफड़े के रूप में जाना जाता है, क्योंकि यह कार्बन डाइऑक्साइड को